हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल हेल्थ मेडिसिन। आज के हमारे इस वीडियो में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको सूखी खांसी से निजात पाने के लिए एक सिरप के विषय में बताने जा रहा हूं, जो कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं। फिक्स कॉफ डीएक्स, जो कि इम्क्योर कंपनी के द्वारा बनाई गई बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, उसी के विषय में आपको इस वीडियो में जानकारी मिलेगी। तो कृपया आप हमारी इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो आइए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं फिक्स कॉफ डीएक्स का प्रयोग कौन कौन सी बीमारियों में किया जाता है, जैसे सामान्य जुखाम, खांसी, गले की त्वचा में खुजली, नासिका प्रदाह, प्रत्युर्जता, परागज, बुखार, भोजन की वजह से प्रत्युर्जताएं, जो कि आपके गले में खरखराहट होती हैं और गले में जलन सी महसूस होती है, और मध्यम से औसत गंभीर दर्द भी होती है गले में, और गीली आंखें हो जाती हैं, खांसी बार बार आती है, सूखी खांसी आती है, और आपके गले में जो कफ है वो जमा रहता है। उसी से निजात पाने के लिए इस सिरप का प्रयोग करना चाहिए। तो आइए इस सिरप के प्रयोग करने से पहले इसके कुछ साइड इफेक्ट के विषय में बात कर लेते हैं। तो ये दुष्प्रभाव संभव है लेकिन हमेशा नहीं होते हैं। कुछ दुष्प्रभाव दुर्लभ लेकिन गंभीर हो सकते हैं। यदि आपको निम्न में से किसी भी दुष्प्रभाव का पता चलता है और यदि समाप्त नहीं होते हैं तो अपने चिकित्सक से परामर्श लें और इस मेडिसिन का प्रयोग करना तुरंत बंद कर दें। जैसे कब्ज बन रहा है, घबराहट हो रही है, घबराहट महसूस हो रहा है, सीने में जकड़न हो रही है, पेट में दर्द हो रहा है, तंद्रा आ रही है, पेशी संबंधित कमजोरी हो रहा है, कानों में खनखनाहट हो रही है, धुंधली दृष्टि हो रही है। यदि आपको किसी ऐसे दुष्प्रभाव का पता चलता है जो अभी बताया गया है तो तुरंत आप इस मेडिसिन का प्रयोग करना बंद कर दें और अपने स्थानीय डॉक्टर से संपर्क करें। तो आइए अब इसके जुड़े कुछ सावधानियों के विषय में भी चर्चा कर लेते हैं। तो जैसे यह इस दवा का प्रयोग करने से पहले अपने चिकित्सक को अपनी वर्तमान दवाओं, अनिर्देशित उत्पादों के बारे में जानकारी प्रदान करें। कुछ स्वास्थ्य परिस्थितियां आपको दवा के दुष्प्रभाव के प्रति ज़्यादा संवेदनशील बना सकती हैं, इसीलिए आपको पहले कोई भी दवा प्रयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से अवश्य सलाह ले लेना चाहिए। जैसे अंतः नेत्र संबंधी दबाव बढ़ा हुआ है तो आप इस मेडिसिन का प्रयोग ना करें। अगर आपको कोई श्वास लेने की समस्याएं, मोतियाबिंद या पेशाब करने में कठिनाइयां हो तो इसे उपयोग करने से पहले चिकित्सक से पूछें कि आपको ये लेना चाहिए या नहीं। तो इसके साथ इंटेंशन भी है कि आप अल्कोहल नहीं लें और भी कुछ कंपोजिशन जो है कि नहीं लेना जाना चाहिए। तो आइए अब इसका प्रयोग कम नहीं करना चाहिए। जैसे कोडीन के प्रति अति संवेदनशीलता है तो आप इसे नहीं दिया जाना चाहिए। फिलहाल इसमें कोडीन मिला हुआ नहीं है। तो तीव्र या गंभीर श्वसनीय दमा में भी आप इसे नहीं दिया जाना चाहिए। तो आइए अब इसके कंपोजिशन और कंपनी के विषय में बात कर लें। तो ये इम्क्योर कंपनी के द्वारा बनाई गई मेडिसिन है, जो आप इस कैप पे देख सकते हैं, और पेटेंट कंपनी है ये, जो कि ये जेनरिक डिवीजन में बनाई गई है। इसके कंपोजिशन आप देख सकते हैं। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेनरामिन मेल्टेड सिरप है ये, जो कि सूखी खांसी के लिए है, और यहाँ पे लिखा गया है एंटी एलर्जिकल एंटी टिश्यू फॉर ड्राई कफ सिरप। तो ये बहुत ही अच्छी मेडिसिन, जो कि आपको 99 रुपये में मार्केट में कुछ इसको डिस्काउंट करके आप ले सकते हैं। इम्क्योर कंपनी की जेनरिक दवाई है, जो कि बहुत ही अच्छी मेडिसिन आपको किसी भी केमिस्ट शॉप पर या ऑनलाइन मिल सकती है। आइए इसके डोजेस के विषय में बात कर लेते हैं। तो जो 10 साल के ऊपर हैं वो 10 ml सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम इस कैप से ले सकते हैं। भोजन करने के बाद इस सिरप का प्रयोग करने से पहले इसे अच्छी तरीके से हिला के ही प्रयोग करें, और इसे पीने के बाद 1 घंटे तक जल का प्रयोग न करें। और जब ये सिरप का प्रयोग कर रहे हो तब आप गर्म पानी या वार्म वाटर पीने का प्रयोग करें। तो आपने इस वीडियो को लास्ट तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।